Rahim. Today our topic of discussion is sonic boom, sound barrier जिसको कहते हैं. A sonic boom is a sound associated with the shock wave created whenever an object travels through the air faster than the speed of sound. Sonic boom सिंपल हम इस तरह डिफ़ाइन कर सकते हैं कि अगर एक ऑब्जेक्ट है या फॉर एग्ज़ाम्पल जहाज़ है, एरोप्लेन है, जो भी चीज़ है, लेकिन अगर उसकी ट्रैवलिंग जो है, मूवमेंट जो है, स्पीड जो है, वो साउंड की स्पीड से ग्रेटर हो जाए, तो फिर उस केस में जो है एक किस्म की आवाज़ जनरेट होती है और उस शॉक वेव्स को हम जो है हाई एनर्जी, ऑडिबल हाई एनर्जी साउंड कहते हैं, जो जस्ट लाइक एक्सप्लोजन की तरह आपको वो एक्सप्लोजन की तरह जो है आपके कानों पर उसकी आवाज़ पड़ती है. तो सोनिक बम सिंपल साउंड वेव एसोसिएटेड है शॉक वेव के साथ, लेकिन ये कब होता है? जब एक ऑब्जेक्ट की स्पीड जो है वो एयर में तेज़ हो जाए स्पीड ऑफ साउंड से, तो फिर ये एक ख़ास किस्म की एक्सप्लोजन की आवाज़ सुनी जाती है जिसको हम sonic boom कहते हैं. So a sonic boom is the sound associated with the shock wave created whenever an object travels through the air faster than the speed of sound. Sonic boom generate enormous amount of sound energy sounding similar to an explosion to a human ear. What is shock wave? Shock wave is the sharp change of pressure and a narrow region traveling through air. शॉक वेव क्या है? शॉक वेव ये एक शार्प चेंज है. जब एक कार जा रहा है या एक एरोप्लेन जा रहा है, अचानक उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा हो जाए तो उस दौरान वो प्रेशर डिफरेंस जो पैदा हो जाती है उसको हम शॉक वेव्स कहते हैं. उस वेव को प्रेशर डिफरेंस की वजह से, या शॉक वेव सिंपल हम ऑडिबल हाई एनर्जी साउंड वेव को भी कहते हैं. ऑडिबल फ्रिक्वेंसी रेंज आप सब ने सुना होगा, जो 20,000 से ज़्यादा आवाज़ जो है हर्ट्ज़ फ्रिक्वेंसी, उसको ऑडिबल फ्रिक्वेंसी रेंज हमारे पास वेव की वो फ्रिक्वेंसी रेंज जो 20 हर्ट्ज़ से कम और 20,000 से ज़्यादा हो. तो ये एक ऑडिबल हाई एनर्जी साउंड है. ऑडिबल मीन्स जो उस फ्रिक्वेंसी रेंज में है जो हम सुन सकते हैं, ठीक है. तो ये 20,000 से कम होगा, ये ऑडिबल फ्रिक्वेंसी रेंज में आता है. तो आज के टॉपिक में हमने सोनिक बम को डिटेल से पढ़ा. तो सोनिक बम जो है ये साउंड है सिर्फ, और ये शॉक वेव कब ये साउंड से रिलेटेड है, शॉक वेव कब क्रिएट होता है? जब एक ऑब्जेक्ट की स्पीड ऑफ साउंड से, जो एयर में स्पीड ऑफ साउंड है उससे ज़्यादा हो जाए, तो फिर यह ख़ास किस्म की आवाज़ जनरेट होती है. इस आवाज़ को हम साउंड बैरियर या सोनिक बम कहते हैं. तो आज का टॉपिक हमारा ख़त्म हुआ. अल्लाह हाफ़िज़.